आप भी सर्दी, खाँसी, जुकाम से बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हैं। छोटे-छोटे बच्चे हैं जो खाँसते-खाँसते बहुत चिड़चिड़े हो जाते हैं, उनकी नाक बहती है, बड़ों के साथ भी यही प्रॉब्लम है। आजकल आपने देखा होगा कि सूखी खाँसी जो है लोगों में बहुत ज़्यादा हो रही है और जब सूखी खाँसी आती है तो हमारे ना फेफड़ों में दिक्कत हो जाती है, हमारी साँस फूलने लगती है और हमें बहुत सारी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है। अभी रिसेंट पिछली साल भी मुझे बहुत ज़्यादा खाँसी हो गई थी। मेरे चेस्ट में इन्फेक्शन हो गया था खाँसी की वजह से और सारा पूरी बॉडी पेन करती थी बहुत ज़्यादा, बहुत दिक्कतें होती थी खाँसी की वजह से। तो मैंने घरेलू रेमेडी इसका प्रयोग किया था, तो मेरी खाँसी झट से छूमंतर हो गई थी। तो यहाँ पर नींबू ले लीजिए, नींबू को कट कर लीजिए आप और जितनी क्वांटिटी में आपको रेमेडी बनानी है, उस हिसाब से नींबू रखिए आप अपने पास। ठीक है, और नींबू के बीजों को निकाल दीजिए। 100% नेचुरल रेमेडी है, आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। बच्चों को, बड़ों को, आप किसी को भी दे दीजिए, कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। ये नहीं कि आपकी खांसी और ज़्यादा बढ़ जाए, ऐसा नहीं होगा। ठीक है, तो नींबू के जो बीजे थे मैंने उनको अलग निकाल दिया है। अब मैंने यहाँ पर ले ली है काली मिर्च। ठीक है, काली मिर्च जो है सर्दी में बहुत ही रामबाण होती है। पहले के ज़माने के लोग ना यही सब चीज़ें यूज़ किया करते थे। अभी आपने रिसेंट देखा है कि कफ सिरप जो है उससे कितने बच्चों को हार्म पहुंचा है, कई बच्चों की तो जान भी चली गई ना। तो हमें कफ सिरप लेने से बचना है और घरेलू रेमेडी जो है प्रॉपर तरीके से उनको बनाकर इस्तेमाल करना है। बच्चे, बड़े, बुजुर्ग सभी को खिला दीजिए, आप आराम करेगी। अब मैंने काली मिर्च को इस तरह से, आप चाहें तो सलबट्टे से भी, सॉरी कुटनियाँ, वो क्या नाम, खलबट्टे से, हमारे यहाँ कुटनियाँ भी कह देते हैं, और सिलबट्टे से आप जिससे चाहें उससे आप इसको कर सकते हैं। बट मिक्सी से मत करिए क्योंकि मिक्सी से बहुत ज़्यादा पतला हो जाएगा, हमें दरदरी चीज़ें ही लेनी है। तो मैंने इसको यहाँ पर दरदरा कूट लिया था। ठीक है, कभी कभी सिलबट्टे का भी यूज करना चाहिए क्योंकि बट्टे का, क्योंकि पहले लोग इसी से करते थे। आजकल जब से मिक्सियाँ चली हैं, मिक्सी से लोग जल्दी जल्दी पीस लेते हैं, आराम भी होता है, बट इसका भी प्रयोग करना चाहिए। अब हमें लेनी है कुछ अजवाइन। अजवाइन जो है सर्दी में एकदम झट से छूमंतर कर देती है। हमारे जो मम्मी हैं वो छोटे छोटे बच्चों को जब सर्दी हो जाती है ना, तो वो कुछ नहीं देती, खाली अजवाइन को पीस के शहद में चटा देती हैं। बिल्कुल छोटे न्यूबॉर्न बेबी जो होते हैं उनको, उससे भी सर्दी में बहुत राहत मिलती है। अजवाइन पेट के लिए भी बहुत रामबाण होती है। बच्चों के पेट में गैस बनती है, उनको आप अजवाइन दे दीजिए छोटे छोटे बच्चों को। और खुद भी अगर पेट में, मतलब जैसे हम लोगों का डाइजेशन सिस्टम ठीक नहीं है, तो भी आप अजवाइन ले सकते हैं, उसके लिए भी अजवाइन बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। सर्दियों में अजवाइन का सेवन करना हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ज़्यादा लाभदायक होता है। तो मैंने अजवाइन को भी दरदरा पीस लिया था। ठीक है, आप इसी तरह से अजवाइन को पीस लीजिए और रेमेडी जो है हमारी परफेक्ट हो जाएगी इसी से। ठीक है, मैंने इस तरह से इसको पीस के अलग कर दिया था। अच्छा, एक चीज़ और है, अगर जब आप इसको यूज करें ना रेमेडी को, तो आपको कोई भी दवाई खाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि दोनों चीज़ आप लेंगे ना तो आपका जुकाम सर्दी बिगड़ सकती है। तो आप एक ही चीज़ का इस्तेमाल करना है, आपको एक ही चीज़ आप यूज़ करिए। इसी को लीजिए जो मैं बना रही हूँ। तो आप दवाई को मत लीजिए, कोई भी कफ सिरप आपको नहीं लेनी है। अच्छा, अगर आपको फ़ीवर से बहुत ज़्यादा परेशान है तो मैंने रिसेंट अभी एक वीडियो डाला था ग्लोए का काढ़ा बना के, उसको आप देख सकते हैं। फ़ीवर भी उससे बहुत रिलीफ़ मिलता है। अब यहाँ पर मैंने ले ली थी लौंग। लौंग भी बहुत ज़्यादा, आप सभी जानते हैं कितनी फ़ायदेमंद होती है हमारे लिए। गला ख़राब हो जाता है उसके लिए लौंग बहुत अच्छी थी। आप लौंग का पानी भी पी सकते हैं बॉयल करके, काली मिर्च, लौंग, इलायची भी मैंने इसमें हरी वाली पीस के पहले ही तैयार करके मिलने वाला है। ठीक है, क्योंकि इलायची भी आप देखना, कभी गला ख़राब होता है, खांसी होती है, उसके लिए इलायची बहुत ज़्यादा परफेक्ट होती है। अब अगेन मैंने यहाँ पर लौंग ले ली थी और लौंग को भी मैंने हल्का हल्का बारीक करके पीस लिया था। अच्छा, मैं आपको एक बात बता दूं, ये लौंग मैंने भूनी नहीं थी, मैं भूल गई थी। अब भी जब आप यूज़ करें ना इसका, तो लौंग आप भून लें। भुनी हुई लौंग जो है और ज़्यादा वर्क करती है, जैसे कि, और लौंग जो भी आप लें फूल वाली ही लौंग होनी चाहिए। बिना फूल की लौंग कोई मतलब की नहीं रह जाती, जिसमें फूल नहीं होता उस लौंग का तो प्रयोग करने से कोई मतलब ही नहीं है। तीनों चीज़ों को मैंने मिक्स कर दिया था। इलायची वाला जो वीडियो था मिक्स करने का, वो मुझसे स्किप हो गया था, तो आप इलायची भी पीस कर इसी में आप इसमें ऐड कर लें। इलायची मैंने 2 ही ली थी, आप जितनी रेमेडी बनाना चाहें
उसी हिसाब से इलायची भी डाल लें, ठीक है। तो मैंने एक कटोरी में इसको ट्रांसफ़र सारी चीज़ें निकाल दी थी और नींबू हमने यहाँ पर 2 लिए थे, जो कि आपको पता है, और इसके बीजे भी हमने अलग निकाल के रख दिए थे। अब मैंने यहाँ पर लिया है एक अदरक का टुकड़ा, ठीक है। अगर आपके पास अदरक नहीं है तो आप जिंजर यानी कि सौंठ पाउडर भी ले सकते हैं। जैसे अदरक हर समय नहीं अवेलेबल होती, लेकिन इस टाइम तो अदरक का सीज़न है, बहुत अच्छी अदरक आ रही है। नहीं है तो आप सूखी हुई सौंठ ले लीजिए। अदरक को भी मैंने पीस लिया था और इसी तरह से, मतलब पीसा नहीं था, हल्का सा कहते नहीं, तोड़ दिया, हल्का कुचल दिया था, उस तरह से मैंने इसको कर दिया था। बहुत ज़्यादा बारीक कोई भी चीज़ आपको नहीं करनी है। अगर कुछ चीज़ें ऑप्शनल हैं, जैसे अदरक नहीं है तो आप सौंठ ले लीजिए, वो तो मजबूरी है। तो आप इस तरह से इसको पीस लें और उसके बाद आप इसको भी अलग कर दीजिए, है ना। तो मैंने इसको यहाँ पर निकाल दिया था ऐसे करके। उसके बाद हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की ओर। अदरक जो है हमारी पिस चुकी थी और हमने अदरक को अलग कर दिया था। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की ओर।